नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं डॉक्टर साहिब। डॉक्टर साहिब के आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाली हैं कि अगर किसी को बात करते समय या फिर सोते समय या फिर अन्य जगहों पे अगर घरघराहट की समस्या आ रही है सीने से, तो आखिर ये कारण क्या हो सकता है। इस विषय में हमारे साथ तमाम जानकारी देने के लिए मौजूद है बिहार की जानी मानी फिजिशियन डॉक्टर दिवाकर तेजस्वी। तो सर, बहुत बहुत स्वागत है पहले तो। बहुत धन्यवाद आपका। सर, बहुत बार देखा जाता है कि लोगों के सीने से जो है घरघराहट की आवाज़ करती है, चाहे वो सोया हुआ है तब भी, किसी से बात कर रहा है तब भी, या फिर वो कुछ बोले ना भी तब भी घर घर की आवाज़ सुनाई देती है। तो इसका कारण क्या हो सकता है? सीने से घरघराहट की आवाज़ के बहुत सारे कारण होते हैं। सबसे महत्वपूर्ण कारण, सबसे कॉमन कारण जो है वो है कि सीने के सूं सूं करके एक आवाज़ आती है, या एक पर्टिकुलर जिसे वीज़ या रोंकाई भी कहते हैं, वैसी आवाज़ आती है जो सीने के नली के सिकुड़ने के कारण से और उसमें सिक्रीशंस जमा होने के कारण से नली से जो ऑक्सीजन जा रहा है सांस के द्वारा वो नैरो पतले एरिया से जा रहा है और उस कारण से उसकी आवाज़ सुनाई देती है। और उसमें जो जो सिक्रीशंस निकल करके आते हैं म्यूकोलिटिक म्यूकोस से, तो उस कारण से भी सू सू की आवाज़ लंग से सुनी जाती है, फेफड़े से आवाज़ आती है। जी सर, जो आपने समस्या बताई, अगर हम देखें कि अगर ये किसी पर लक्षण दिख रहा है तो ये कितना भयानक स्थिति हो सकती है, जैसे आपने लंग्स का सिकुड़ना कहा, या ऐसी तमाम चीज़ें। हाँ, ये सबसे कॉमन जो होता है वो होता है एलर्जिक मैनिफेस्टेशन से। किसी किसी को धुएं से, कुछ महक से, पॉलन से लंग्स के जो जो सेल्स हैं वो सिकुड़ जाते हैं। और कभी कभी कोई व्यक्ति सिगरेट भी पी रहा है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी, उसके कारण से धुएं से सिक्रीशंस भी वहाँ लंग्स में आते हैं। और ये दोनों चीज़ मिला करके जब लंग सिकुड़ गया और उस पर सिक्रीशंस भरे हुए हैं तो उस कारण से जितना ऑक्सीजन लंग्स के टिश्यूज़ में जाना चाहिए नहीं जा पाता है और थोड़ा हफनी की शिकायत होने लगती है। अगर ये अनट्रीटेड रहा, इसके इसके ट्रीटमेंट नहीं हुई, अगर सावधानी नहीं बरती गई, तो ये आगे चल करके लंग्स के को डैमेज करने की क्षमता रखेगा। और लंग्स के डैमेज होने के बाद अगर उसके बाद भी उसकी ट्रीटमेंट नहीं हो पा रही है तो वो हार्ट को भी इफेक्ट करना शुरू करेगा और उसे कॉर पल्मोनियल कहते हैं, जो कि गंभीर हार्ट और लंग्स की समस्या होती है। सर, आखिरी में अगर ये देखा जाए कि अगर इससे बचना है तो क्या करना चाहिए? हाँ, 2-3 बातों पर ध्यान रखना ज़रूरी है अगर इससे बचना है तो। सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है किस चीज़ से आपको एलर्जी हो रही है और किस चीज़ से आपको घरघराहट बढ़ती है। बहुत लोगों को ठंडे खाने से, कोल्ड ड्रिंक से, आइसक्रीम से, एसी से, कूलर से, चावल से, ठंडे चीज़ों से घरघराहट बढ़ती है, तो उन चीज़ों को अवॉइड करना है। दूसरी चीज़ है कि बहुत लोगों को जो सिगरेट लेते हैं उनका म्यूकस का सिक्रीशंस होता है लंग्स में और उस कारण से भी जो सांस लेने में तकलीफ़ होती है उन्हें वो सब चीज़ें छोड़नी होंगी। तीसरी चीज़ है कि आपको हमेशा एक लंग्स का प्रोटेक्टिव एक्सरसाइज करना आवश्यक है, जिसे अनुलोम विलोम लंग्स का एक्सरसाइज है वो करें, उससे आप बच सकते हैं। और इस सब के अलावे भी अगर आपको बहुत ज़्यादा समस्या आ रही है तो चिकित्सीय देख रेख में आपको दवाइयाँ और इन्हेलर का प्रयोग करना पड़ सकता है। उसका प्रयोग करें जिससे स्वस्थ रहेंगे और उसमें सिक्रीशंस भी नहीं आएगी और वो डायलेटेड रहेंगे और कंट्रोल में रहेंगे और आप अपना कार्य कर पाएंगे उचित व्यवस्था। आपने इतने सारे उपाय भी बताए हैं, अब इलाज की बात कर लेते हैं। अगर बहुत ज़्यादा किसी को ये समस्या हो रही है, घरघराहट की शिकायत बनी रहती है, तो इसका इलाज क्या है? हाँ, इसका इलाज उसके कारण से होता है। सबसे कॉमन जो कारण हमने बताया कि लंग्स के सिकुड़ने से जो हो रहा है, सिक्रीशन से हो रहा है, तो उसमें सबसे पहले ब्रोंको डायलेटर जो लंग्स को डायलेट करके रखता है उसको देना पड़ता है ओरल या इन्हेलर के द्वारा। इसके साथ साथ अंदर का जो म्यूकोलिटिक एजेंट, जो म्यूकस फंसा हुआ है सेल्स के अंदर में, उसको ढीला करने के लिए जिससे वो आसानी से निकल पाए, म्यूकोलिटिक एजेंट का प्रयोग करना पड़ सकता है। अगर कभी कभी सिक्रीशंस में इन्फेक्शन होने की संभावना बढ़ जाती है तो उसके लिए एंटीबायोटिक का भी प्रयोग करना पड़ सकता है, स्टेरॉइड का प्रयोग करना पड़ सकता है। और साथ ही साथ इसके गंभीर कारण है कि नहीं उसको भी एक्सक्लूड करना जरूरी है। जैसे हार्ट के कारण से भी कभी कभी घरघराहट आती है, तो कार्डियक ओरिजिन का घरघराहट है कि नहीं उसके लिए उसकी जांच होकर के उसको एक्सक्लूड करना है। किसी किसी को गंभीर रूप के सिस्टिक फाइब्रोसिस, लंग्स के अंदर फाइब्रोसिस होने लगता है जिससे सिक्रीशन होने लगता है, उससे भी ये समस्याएं आती हैं। तो इन सब चीज़ों को भी, जो गंभीर समस्याएं कारण हैं इनके, उसको एक्सक्लूड करना जरूरी है। सामान्य जो सीओपीडी या अस्थमा के कारण से घरघराहट और सुसराहट होती है वो दवाइयों के द्वारा, चिकित्सक के द्वारा और अपने को कंट्रोल में और सतर्क रखते हुए आप कंट्रोल में रख सकते हैं, ठीक हो सकते हैं।
तो शुक्रिया डॉक्टर साहब जो आपने जानकारी दी है घरघराहट के बारे में, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जी बहुत धन्यवाद आपका। तो आप डॉक्टर साहब को सुन रहे थे जिन्होंने हमारे साथ जानकारी साझा की है कि सीने से अगर बार बार घरघराहट हो रही है तो किस कारण हो सकती है और इसका इलाज क्या है। तमाम जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पेज को लाइक कर ले। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।